शार्क टैंक इंडिया पर हमारे शार्क्स के साथ जुड़ने आ रहे हैं अपग्रेड के को फाउंडर एंड चेयरपर्सन रॉनी स्क्रूवाला। I come from a lower middle class background. And I think at that stage, what it taught me was the lack of any sense of entitlement in life. And I think that's really stood by me for the last 30 years and everything that I've done, both my work, professional, fun, hobby, all lives. My ratio of failures to success is 8 failures to 2 successes. If I hadn't had the 8 failures, my 2 successes may not have been as big as I would have wanted them to be. First 17, 18 years in Mumbai, I lived in a house in Grand Road. Total joint family, one, no attached bathroom. So the sense of privacy was not there, but the sense of collaborative working with my grandparents, my aunts, my parents, my brother and myself as one sort of joint family living together for the first 17 years. The school that I went to, called Dunn's Institute in Mumbai, actually, before I moved on to Cathedral a little later on, just again gave me that sense of humility. Today, I think about 15, 20 students I sponsor and give scholarships to at Dunn's Institute because I know exactly what it takes at that level to really stand out in the world. When I started my entrepreneurial journey, entrepreneurship was not like Startup India today. It is not that euphoria that was there. And second, I think for the first 8 years, there was no concept of me being able to raise external money. When we built UTV, especially in the movies segment, it was about being different. If I were to look at the 84 movies that we did at UTV, if you look at the brand coming out there, it was that we were pushing the envelope. We were being different, but we were telling stories in a commercial manner. And I think penny dropping moment was, we have our foundation, the Swadesh Foundation, and we work with almost 1200 schools and Anganwadis. An individual in rural India today does not feel he's in control. How do we change that? And that is by giving them a feeling that I have a control of my life. And you can only do that when you have basics and you have an income, that you're not dependent on any grant or dole or government. And I think that's our philosophy of how we approach the Swadesh Foundation. I know education is a big word. It's a word where you feel, okay, it's your calendar event. Nobody has a 14-year-old, so what are you doing? You assume he's educating himself. When you're a 21, people can start asking you, what are you doing? So we are in the what are you doing in your life? What are you doing with your life segment? That's what UpGrad stands for. I've seen quite a few of the shows, even the Sharks. They've kind of owned the chair they sit on, if I can say that. At the end of the day, the message is very clear. We're here to support you, but we're here to question you. Don't take us for granted. And we could send you back with more ideas. And a no does not mean a reject in life. And I think that's the exciting part about the program. I think the camaraderie and the surprise of what walks in through the door is always lovely. Nice. You settled in now, right? I mean, yeah, you've got comfortable. I've got comfortable. They've been very easy. Nice, very nice. It's a beautiful set, I think. Yeah. No, it looks good also. हाय शार्क्स, क्या आपने कभी बकरी को गाय के दूध पीते हुए देखा है या कैमल को डोंकी का? पूरी दुनिया में सिर्फ हम ह्यूमंस ही ऐसे स्पीशीज है जो रोज दूसरे जानवरों का दूध पीते हैं। कहते हैं कि ह्यूमंस को एक एज के बाद दूध की जरूरत ही नहीं होती है, लेकिन हम ह्यूमंस सालों से रोज दूध पीते आ रहे हैं ये समझ के कि दूध में कैल्शियम होता है। शार्क्स, आज 70% लोगों को ये भी नहीं पता है वो लैक्टोज इंटॉलरेंट है, यानी दूध डाइजेस्ट नहीं कर पाते। और इस दूध हम रोज पीते हैं, इसमें बहुत अडल्ट्रेशन होता है। इस दूध का एक हेल्थी एंड सस्टेनेबल अल्टरनेटिव है प्लांट बेस्ड मिल्क। लेकिन इंडिया में पहली ये ऑप्शंस अवेलेबल नहीं था, तब भी उसका अवेयरनेस उतना नहीं था और इसको टेस्ट करने पर उसका टेस्ट उतना पसंद नहीं आती थी और इसका फंक्शनैलिटी भी बहुत पोअर था। इसको बॉयल और कुक करने का समय में वो फट सकता है। शख्स, जब हम US में पढ़ रहे थे तो हम सबसे बेहतरीन प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट्स को ट्राई किए और हम चाहते थे कि इंडियंस को भी उन जैसे प्रोडक्ट्स टेस्ट करने को मिले।
तो हमने वापस आकर स्टार्ट किया ऑल्टको, ए प्लांट बेस्ड ऑल्टरनेटिव डेयरी एंड प्रोटीन कंपनी। तो शख्स, मेरा नाम है बसंत पाटिल। नमस्ते शख्स, मेरा नाम ऋत्विक है और हम दोनों ऑल्टको की फाउंडर्स है। ऑल्टको में हम बेचते हैं ऑल्ट डेयरी। ऑल्ट डेयरी में हमारा ओट मिल्क, आलमंड मिल्क, सोय मिल्क एंड रिसेंटली लॉन्च्ड ऑल्ट मिल्क है। ऑल्ट मिल्क भारत का पहला ऐसा दूध है जो दूध नहीं है, लेकिन स्वाद, टेस्ट, न्यूट्रिशन बिल्कुल दूध जैसा है। हमारा सारे मिल्क्स टेस्टी, हेल्थी एंड क्रीमी भी, और हमारा मिल्क्स के साथ आप सब कुछ बना सकते हैं। जस्ट लाइक रेगुलर मिल्क, यू कैन मेक योर कॉफी, टी, खीर एंड पास्ता। हमारा दूसरा सेगमेंट है, विच इज आवर न्यू सेगमेंट, इज आवर प्लांट बेस्ड प्रोटीन। इन दिस सेगमेंट वी हैव प्लांट बेस्ड प्रोटीन पाउडर, रेडी टू ड्रिंक बेवरेजेस एंड ऑल्सो प्रोटीन बार्स एंड एनर्जी बार्स। हमारा प्रोडक्ट्स दोनों ऑफलाइन एंड ऑनलाइन चैनल्स पे मिलता है। आज ऑल्टको इंडियन ओट मिल्क मार्केट का लीडर है। कोविड के बाद हेल्दी प्रोडक्ट्स का अवेयरनेस बढ़ गया है। ऑल्टको इस मूवमेंट का फोरफ्रंट पे रहना चाहता है। ऑल्टको इंडियंस को बेटर फॉर यू और बेटर फॉर द प्लैनेट प्रोडक्ट्स देने का विजन रखा है। तो शख्स, हमारा आस्क है 1.5 करोड़ फॉर 2% इक्विटी। आप दूसरे जानवरों का दूध उन्हें ही पीने दीजिए एंड स्विच टू ऑल्टको। शख्स, हमारा रिक्वेस्ट है कि आप हमारा मिल्क ट्राई करें। Thank you, man. You brought meri category leke aa gaye, boss. आपके लिए हमने हॉट हॉट कॉफी बनवाया विद आवर ओट मिल्क। दिस इज टू सी द पैकेजिंग। दिस ओट ड्रिंक इज वेरी नाइस। या, इट्स वेरी नाइस। How much is this box? $2.99. My brother-in-law is lactose intolerant. Correct. My husband has been advised no gluten and dairy. ऐसे लोगों के लिए which of the milks would work? All of them would work. All of them would work. Yes. आपका एक खुद का manufacturing plant है? तो हमारा company based in Bangalore है, लेकिन हमारा pre-manufacturing plant जहाँ milk manufacture करते हैं, वो पुणे के बाहर है। और उसके बाद ये को पैकिंग के लिए एक दूसरा बड़ा फैक्ट्री पे जाता है और को पैकिंग होता है टेट्रा पैक। मार्केटिंग कंपनी है कि मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग? हम मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं, हम मार्केट, हमारा कंपनी दोनों। और आप दोनों में से मार्केटिंग का ब्रेन कौन है? मार्केटिंग का ब्रेन हम दोनों ही है, बट लाइक ही इज द बिगर मार्केटिंग ब्रेन। खास करके पूछ रहा हूं बिकॉज़ दिस इज एन एडिबल एंड किड्स आर गोना हैव इट। बिल्डिंग द राइट क्रेडिबिलिटी ऑन दिस इज गोना बी वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग्स। करेक्ट। इफ यू वांटेड टू गो एवरीवेयर। ये जो अल्टरनेटिव डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, यू सेड यू आर द लार्जेस्ट प्लेयर, तो आपको कुछ मार्केट साइज का एस्टिमेट होगा यहाँ का एंड एज इन यूएस मार्केट फॉर इंस्टेंस। तो मार्केट साइज इंडिया में अभी नेसेंट मार्केट है, प्लांट बेस्ड डेयरी एंड प्रोटीन को मिला के शायद अराउंड 1,000 crores होगा। द बिगेस्ट ओट मिल्क कंपनी इन द वर्ल्ड, इट्स मार्केट कैप इज 10 billion। क्या नाम है? और उसका 70,000 crore का मार्केट कैप है, उसका नाम है ओटली। ओटली, दैट्स राइट। इनकी शेल्फ लाइफ क्या है आपके प्रोडक्ट्स? तो हमारा मिल्क प्रोडक्ट्स का शेल्फ लाइफ है अप्रॉक्सिमेटली 12 मंथ्स, जो छोटा जो फ्लेवर्ड मिल्क का कम है 6 मंथ्स। आई हैव अ क्वेश्चन, आई एम रीडिंग द पैकेजिंग जो रॉनी ने कहा ना, ये बच्चों को दिया जाता है एज अ मदर ऑफ अ यंग चाइल्ड, तो मैं इंग्रेडिएंट्स पढ़ती हूँ तो आई सी रिफाइंड कोकोनट ऑयल, आई सी सनफ्लावर ऑयल एटसेट्रा ऑन दिस। Can you explain that? Because as a mother who doesn't understand dairy, मैं थोड़ी सी नर्वस हो जाती हूँ ये सब पढ़ के। हम कुछ क्रीमीनेस के लिए ये ऑयल यूज़ करते हैं, और सिर्फ हम नहीं, ये मार्केट जो अमेरिका, यूके, इंडिया, सब लोग गुड क्वालिटी ऑयल ज़रूर यूज़ करते हैं। Don't you think the concept of oil in milk, थोड़ा सा आपको लगता नहीं है कंज्यूमर वरी करेगा? पहले जो अल्टरनेटिव मिल्क्स थे उनमें काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स रहते थे जैसे गम्स और इमल्सिफायर्स। हमने एक स्टेप आगे जाके अभी क्लीन लेबल बनाया है जिसमें गम्स और इमल्सिफायर्स नहीं रहते हैं। तो अगला स्टेप पे जो आप राइटली बोल रहे हैं कि कम्प्लीटली प्लांट बेस्ड ही क्यों नहीं करते, वो भी बन सकता है, मगर वो जो प्रोसेस है उसको थोड़ा टाइम अडेप्शन पे लगेगा इंडिया में, और हम उसके तरफ जाना चाहते हैं। US में जो सम ऑफ ओटली जैसे है, वो कम्प्लीटली क्लीन लेबल हो चुके हैं कि वो भी डालते हैं प्रिजर्वेटिव्स, एडिटिव्स वगैरह? उसमें सब है। You need to use the word milk. FSSAI guidelines
आप मिल्क का वर्ड नहीं यूज कर सकते हैं क्योंकि ये मिल्क नहीं है. But this one says milk. So it's a drink. It's not MLK. So we just did a word play. It says MLK. I know. So your packaging is a little disparate when it comes to yellow. It's a little milk. तो हम लीगली जो पूरा दुनिया में क्या चल रहा है कि मिल्क नहीं यूज़ करने के लिए उस तरफ जा रहा है, तो इसलिए काफ़ी सारे ब्रांड जो है मिल्क निकाल दिया है पैकेजिंग से और ड्रिंक बोल के मार्केटिंग कर रहे हैं. अगर आप ओट ड्रिंक बोलते हैं आपको कम्प्लीटली दूसरी दिशा में जाना पड़ेगा, कैटेगरी क्रिएशन की दिशा. व्हेन यू से ओट मिल्क यू आर ऑलरेडी इन द कैटेगरी. अब वो स्टेप अलग हो जाता है कस्टमर के लिए, राइट? तो वो ज्यादा चैलेंजिंग हो जाता है, उसको काउंटर कैसे करेंगे? काफी सारा एजुकेशन है कुछ जो लोग अभी कंज्यूमर्स है और थोड़ा एफर्ट ज्यादा करना पड़ेगा. सिर्फ MLK बोल के इज इट ओके कोशर है कि उधर भी प्रॉब्लम आएगी आगे जाकर? नो, उधर भी प्रॉब्लम आ सकता है क्योंकि यू कैन नॉट डिस्प्ले इट सेइंग टैगलाइन हियर सेज MLK दैट्स नॉट मिल्क एंड दैट इज अ स्लाइटली डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट किया पूरा इंडिया में, हमने काफी कैफेज को एटसेट्रा, हमने पहला ओट मिल्क लॉन्च किया और फिर वो बड़ा कंपनी ने डिस्ट्रीब्यूशन सडनली स्टॉप किया. उन्होंने स्टॉप करने के बाद हमें इमीडिएटली हमारे को इंडिया का फर्स्ट ओट मिल्क फ्रॉम स्क्रैच हमें 3 महीने में स्टार्ट किया, फ्रॉम डेवलपिंग द मिल्क टू पैकेजिंग सब कुछ. उसके बाद हमने कपल ऑफ इम्प्रूवमेंट्स किया, हमारे को बेंचमार्क आप कर सकते हैं कोई भी इंटरनेशनल प्रोडक्ट से. पैसा कहाँ से आया आपके पास? आपने डेवलप किया, आपने कहा यू लॉन्च्ड इट इन अ बिग वे, ये फंड्स कहाँ से आए? पहले बूटस्ट्रैप था, फिर हमने एक राउंड इन्वेस्टमेंट लिया. कितना किया, क्या वैल्यूएशन पे, हिस्ट्री बता दो ना. सो एक्चुअली आवर फर्स्ट राउंड वाज एट अ 35 करोड़ वैल्यूएशन. वी रेज्ड 8.8 CR. ये 2021 में किया? 22 में. ओके, एंड उसके पहले? उसके पहले हमारा खुद का पैसा था. आपने कितना पैसा डाला है बिजनेस में? हमने दोनों 2 crores ईच इन्वेस्ट किए थे. 2 crores, और वो पैसा कहां से आया? फैमिली ने दिए थे. This June में हमने 6 crore का convertible round close किया. Cap क्या है उसमें? उसका actually एक formula था हमने रखा. 3 months average GMV times 3, the average monthly revenue into 12. कब होगा वो convert? In April. Expected क्या है? क्या cap पे होगा? 100 crore का valuation expectation है क्योंकि हमारा run rate अभी अच्छा है. 20 crores you've invested totally. Correct. It's all gone or? हमारे पास राइट नाउ 2.5 crore मनी इन द बैंक है और हमारा स्टॉक्स एंड रिसीवेबल्स अराउंड 3 crores है. और प्लांट में जो इन्वेस्ट, प्लांट में हमने ऑलमोस्ट 3 crores इन्वेस्ट किए थे और R&D में और अराउंड 5 CR इन्वेस्ट. और पैसे बना रहे हो? अभी पैसा नहीं बना. Why don't you run us through your revenue and cost structure? Last month's net sales were 1.1 CR. Okay. And our last month's burn was around 45 lakhs. Wow. What was your sales last financial year and what do you expect to do this financial year? 22-23 financial year mein hamara around 1.5 CR net sales tha. Okay. Okay. Aur year to date up to now hamara net sales hai 6 CR. Aur kitna karoge? This year we are expected to close around 10 CR net sales. Aur burn kitna karoge aap? 5 CR burn करेंगे. उफ, तो कहाँ जा रहा है पैसा? CM1 में ही loss है आपका कि कहाँ है? Unit economics समझाएंगे? So the unit economics 299 is the MRP and retailer margin is 90 rupees and the distributor margin is around 30 rupees and GST is 30 rupees. और हमारा COGS है 80 rupees. और वो होने के बाद हमारा salary expenditure है around 40 rupees. Okay. और हमारा marketing है around 15 rupees. और discounts and promo around 20 rupees. Discount and promos is also marketing. 35 rupees ho gaya aapka. Correct. Marketing. Returns, wastage and other operational expenditure sab mila ke it would be around 20 rupees. तो हमारा काफी और expenditures भी रहते हैं, listing fees. And listing fees also आपने margin से नहीं निकाला है? नहीं. और वो marketing में भी नहीं गिरा है, तो listing fees अभी आपने count नहीं किया, ये जो अभी तक बताया. Correct. वो कितना percent है? हमने अभी तक लगभग around 1.5 CR listing fees में spend किया. अच्छा, इस साल कितना कर दिया है? इस साल हमने about like you know 75 lakhs कर दिया. Wow. वो आपने कहीं नहीं गिना अब तक? I put in other operational expenditure. अच्छा, वो line item आए नहीं अभी तक? पैसा तो खत्म होने वाला होगा आपका. कितना पैसा बचा? 2 crore है इनके पास. नहीं, but they are burning 45 a month.
See, I think your success is going to be when you have to market make. ये जो category शुरुआत है भारत में, और मुझे लगता है कि the maximum help you're going to need is for market making. You have to create a market and you have to build a market. And for that, one of the key ingredients is going to be कि you're going to need money. Because profitability तो होंगे. आप जब market खोल रहे हैं, तो you can't think of that and profitability on the same day. तो आपकी क्या सोच है ग्रोथ की, आपकी एम्बिशन क्या है? हमारा एम्बिशन है ऑफ कोर्स ग्रोथ, मगर हम बहुत ज्यादा बर्न करके ग्रोथ नहीं, हमारा टारगेट है टू रीच टुवर्ड्स ब्रेक इवन विद इन द नेक्स्ट 8 to 10 मंथ्स। तो ब्रेक इवन करेंगे और मार्केट मेक करेंगे, इसमें जोड़ नहीं होती है ना। वी आर मेकिंग अ प्रोडक्ट एंड इफ इट्स अ गुड प्रोडक्ट व्हिच वी ऑल थिंक इट इज, वी हैव टू मेक समथिंग ऑफ इट। फॉर दैट यू नीड जिगर ऑफ अ डिफरेंट नेचर, यू नीड अ थिंकिंग ऑफ अ स्लाइटली डिफरेंट नेचर। हमारे को दोनों बैलेंस करना है कि हमारा रियलिस्टिकली जो है ब्रेक इवन भी चाहते हैं इन्वेस्टर्स। और आप कंपनी इन्वेस्टर्स के लिए बना रहे हैं कि कंज्यूमर के लिए बना रहे हैं कि आपके लिए बना रहे हैं? तीनों के लिए शायद। तीनों की तीनों। As a mother, when I see ingredients like oil and all in a product and this quasi milk, this confusing communication to a consumer, जहां बच्चे कंज्यूम कर रहे हैं, a category around trust, I feel a little nervous about that. I really think ke trust business ka, khaskar aise business ka, ek bahut important tenant hai. To aap please iske bare mein meri advice hai. Aap sochiye. For that reason, I'm out. For me, the most important part is ki aage ki soch kya hai. Aur I'm not getting your full vision. Ye category building hai, nahi to it won't go very far. And for that reason, I'm out. मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि अबिलिटी टू जस्ट सेल योर विजन और क्लैरिटी ऑफ विजन इज नॉट देयर। मेरे हिसाब से यू शुड गेट अ स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर एट दिस स्टेज और अ लार्ज इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, बिकॉज इसमें 50-100 करोड़ रुपए लगेगा। बिल्कुल। हु हैज डन दिस बिजनेस एंड मे बी जिसने यूएस में देखा है एंड हु कैन बी देयर विद यू फॉर लॉन्ग टर्म। आई डोंट थिंक मैं वो वैल्यू एड कर पाऊंगा तो मैं बाहर। थोड़ा सा मुझे यही लग रही है प्रॉब्लम कि एक तो ये इंडियन कंज्यूमर के लिए अभी इतना बड़ा प्राइस, जब तक ये प्राइस 100 रुपए तक नहीं आएगा, मिल के जितना नहीं होगा ना, मूवमेंट बड़ी टफ है अभी। तो सबसे पहले इंडिया में ये कंफ्यूजन हो रही है कि लैक्टोस इंटॉलरेंट भी लोगों को पता ही नहीं है, अभी तक पता लग रहा है। तो अभी बहुत जल्दी, आई थिंक यू आर टू अर्ली, मार्केट इज नॉट रेडी फॉर यू गाइस। तो इसी रीजन से मुझे लगता है अनफॉर्चुनेटली मुझे बाहर होना पड़ेगा, आई एम आउट। देखिए प्रॉब्लम क्या है ना, what you have to tell yourself, aapko ye manna padega, best product does not win. Correct. Right? Aap koi bhi industry dekh lijiye, you have to sell it. Jitne bhi food entrepreneurs are entering this category of alternative meats, chota chota share reh jayega. The difference will be in the team jo isko vision ko bech sakti hai compelling way aur fund raise kar sakte hai. Right? Wo baat nahi dikh rahi hai aaj. Right? Everybody's telling you that. So that's why even I'm out. Thank you. Thank you. Thank you guys. Thank you. Good luck guys. Thank you. शार्क्स, चिप्स के बारे में सिर्फ एक चीज सुनी है आजकल कि चिप्स खाने से सेहत खराब होती है, मगर क्या आप जानते हो कि चिप्स खाने से एनवायरनमेंट भी खराब हो रहा है? ये जो चिप्स के पैकेट्स है ना, ये मल्टी लेयर प्लास्टिक या MLP से बनते हैं और इसका रिसाइकल करना इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है। और जो भी लोग इसे रिसाइकल करने की कोशिश कर रहे हैं, या तो वो उसे जला रहे हैं या उसका फॉर्म बदलकर उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ा रहे हैं। एंड MLP सिर्फ चिप्स पैकेट्स में नहीं, ये बहुत सारे डे टू डे चीजों में यूज किया जाता है। हर साल इंडिया में लगभग 38 लाख टन ऑफ MLP प्रोड्यूस होता है, जो सीधा लैंडफिल्स और ओशंस की तरफ जाता है। यानी आपका कचरा बनता है सबका कचरा। पिछले 2.5 साल से हम हमारी छोटी सी लैब में पुणे में ये प्रॉब्लम पर रिसर्च कर रहे हैं और हमें एक तरीका मिल गया है। Hi Sharks, my name is Anish Malpani. मैं Without का founder हूँ और हमारी कंपनी Without हमारी patent pending technology से ये MLP के multiple layers separate करती है और उसमें से हम materials extract करके हमने ये बनाया है।
ये दुनिया के फर्स्ट रिसाइकल सनग्लासेस है जो चिप्स के पैकेट से बने हुए हैं। ये ऑल्सो हाई क्वालिटी, ड्यूरेबल, लाइट और रिसाइकलेबल है। मगर सच यह है शार्क्स की सनग्लासेस अकेले इंडिया का वेस्ट मैनेजमेंट प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करने वाले, मगर इट्स अ स्ट्रॉन्ग प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट दैट तुम MLP को भी ठीक तरह से रिसाइकल कर सकते हो। इंडिया में लगभग 15 लाख से ऊपर वेस्ट पिकर्स बहुत गरीब जिंदगी बिताते हैं। वो अपने लाइवलीहुड के लिए हमारे लैंडफिल्स में बहुत खतरनाक काम करते हैं। हम उन्हें हमारे कंपनी में फॉर्मलाइज करके उनको सम्मानित काम देते हैं और उनका जीवन बेहतर करते हैं। तो शार्क्स, हमारी कंपनी विदाउट दिल से एक इम्पैक्ट फर्स्ट स्टार्टअप है। आज हम इधर स्ट्रेटेजिक पेशेंट इम्पैक्ट इन्वेस्टर्स से जुड़ना चाहते हैं जो हमारे लॉन्ग टर्म विजन से सहमत है। हमारी आस्क इज 75 लाख फॉर 1% equity। आपने क्या क्या बोला था? स्ट्रेटेजिक पेशेंट, Impact investors. And somebody who expects no return. I wouldn't say no return. I would say that respect capital. Welcome to Shark Tank, India Season 3. Thank you. MLP मतलब? Multi-layered plastic. ये chips का packets है ना, उसमें मैं आपको बता सकता हूँ कि अंदर aluminium रहता है और बाहर plastic का layer रहता है, फिर उसमें उसके बीच में भी 2-3 layers रहते हैं, इसलिए it's impossible to recycle. क्यों आपने ये इतना बड़ा बोझ उठा लिया है कि MLP को दुनिया से eradicate करना है? तो मेरी स्टोरी में इंडिया में बॉर्न हुआ था। अच्छा। मैं यहाँ पर 9 साल तक था औरंगाबाद में, उसके बाद डैडी को जॉब दुबई में मिला। सो आई ग्रो अप इन दुबई। मेरी अंडरग्रेड मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास रॉस से की, स्पोर्ट्स मैनेजमेंट में, स्पोर्ट्स में बहुत इंटरेस्टेड था। फिर मैं न्यूयॉर्क गया, आई वॉज मेकिंग वेरी गुड मनी, मेरे कंपनी में यंगेस्ट डायरेक्टर था। कौन से साल की बात है? 2016 की बात है। अच्छा, okay. सब था मेरे पास, राइट, बट आई वॉज फीलिंग वेरी डिप्रेस्ड, समथिंग वॉज मिसिंग। साउंड्स क्लीशेड, पर मैंने डिसाइड किया कि मुझे मेरा प्रिविलेज कुछ अच्छे के लिए करना है। एंड आई थिंक गरीबी इज अ मैन मेड सोसाइटल बेस्ड कॉन्स्ट्रक्ट, तो मुझे लगा मैं इस पर काम करूंगा। आई क्विट माई जॉब इन न्यूयॉर्क और उसके बाद आई स्पेंड द नेक्स्ट 3 years लर्निंग की इम्पैक्ट कैसे बनते। फिर दिसंबर 2019 आई केम बैक टू इंडिया। वी हैव 1.5 to 4 million वेस्ट पिकर्स इन इंडिया। देयर इज दिस 50 to 80% ऑफ द वेस्ट इन इंडिया goes untreated. So I'm like, yeah, how can you increase the value of waste and use that to empower waste pickers out of poverty? फिर उसमें रिसर्च किया, खत्म हो रही है, I promise. उसमें रिसर्च किया और फिर मैंने I learned कि ये स्पेस में there's not enough technology that works on fundamentally increasing the value of unrecyclable waste. और उस लिए हमने MLP choose किया. Just one thing, this product could have gone anywhere. Why sunglasses? तो हमने रिसर्च किया MLP को का वैल्यू इंक्रीज करने के लिए। हमने सेपरेट किए लेयर्स, मटेरियल क्रिएट किया, फिर हमने बोला कि ठीक है हमें मटेरियल बेचना है, बट देन यू फाइंड आउट कि कोई तुम्हारे से 5 किलो 10 किलो मटेरियल खरीदने नहीं वाला। फिर हमने 400 प्रोडक्ट्स का ब्रेनस्टॉर्मिंग किया, उसमें से 70 शॉर्टलिस्ट किए, लुक्ड एट 27 डिफरेंट पैरामीटर्स लाइक एवरेज Amazon सर्चेस, Amazon मार्जिंस, टीम एक्साइटमेंट, कॉम्प्लेक्सिटी, हमें यू नो हमें कुछ सिंपल नहीं बनाना था। तो फिर सनग्लासेस फिट ऑल दोस कैरेक्टर्स वेरी वेल। सो मैंने मेरे खुद के 1.8 करोड़ इसमें इन्वेस्ट किए। वाओ। फर्स्ट थिंग आई डिड वाज मैंने वेबसाइट बनाई। मुझे केमिस्ट्री नहीं आती है, लेट्स फाइंड समबडी हू अंडरस्टैंड्स केमिस्ट्री। सो फर्स्ट पर्सन आई हायर्ड वाज अ PhD इन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, डॉक्टर जितेंद्र समदानी जीतू। हम पुणे के लैब में February 1st, 2021 विद 2 desks, 2 chairs, a stirrer एंड अ पैकेट ऑफ चिप्स हमने शुरू किया ये काम। तो ये हमारी लैब है पुणे में। दिस इज हमने खुद ये रिएक्टर बनाया हमारे लैब में, जहाँ पर हमारी पैटर्न पेंडिंग प्रोसेस होती है। देन हम उसे एक एक्सट्रूडर में डालते हैं, जहाँ पर वो कंपाउंड होकर एक फिलामेंट आता है ऐसा, फिर उसको हम पेलेटाइज करके पेलेट्स बनते हैं। तो ये इंजेक्शन है? इट्स अनाउंस इंजेक्शन मोल्ड लाइक दिस। किसी ने ये टेक्नोलॉजी ग्लोबली नहीं क्रैक की है या आप सिर्फ इंडिया में पहले हो? अभी तक ऐसा किसी ने नहीं किया। आप सैंपल्स दे दीजिए तो कि हमको फिनिश और बिल्ड का समझ में आए। ये क्या है? Coasters. Okay. Thank you. You have a women's product? Yes, that's okay. Kata. Product आपके अच्छे। ये glasses भी इसी से बने हैं? नहीं नहीं नहीं, glasses हम just source करते हैं। Name and logo is pretty interesting thinking. What is the tonnage you consume in a year?
tonnage, nothing. We're an R&D perspective. So, we've done right now, everything is in R&D. I'll tell you where we are, right? We just closed the round of funding. We were fundraising, we were delivering the orders. We got 500 orders. It took us 3 months to deliver it. In 6 days, 500 sunglasses sell. In 1 month, we sold 1,000 sunglasses. Sell. And this was one color, one design, one brand nobody's heard of with kachra. Our goal is to sell like 1,000 sunglasses a month. We'll get 10-15 lakh rupees. It's good oxygen. So, we have three prices. 1,000 rupees for the base model with not very great lenses. Then you have the slightly better lenses at 1599. And then you have the really nice lenses, the mirror polarized ones for 2500. We offer prescription and all of that as well. But after sunglasses, what? So right now, the most important thing I'm kar rahe hai, hum hamara MLP recycling plant bana rahe. Jahan par hum abhi 5 kilo daily recycle kar sakte hai hamare R&D lab mein, we'll move to 50 to 100 kilos a day. Unilever has given us a 60 lakh rupee grant R&D ke liye. They like our process, they like our material. That's good. So the idea is to start doing proofs of concept. And now, when I go to Piyush ke paas jata ho, ya Aman ke paas jata ho, iske saath, he will take me seriously, no? He's like, tumhe bata kar, tumhe bata kar diya. Logical, smart move. What was the last round raised at? 4.9 crores we've closed. At what valuation? Cap was 52 crores. And the floor is, agar 3 saal mein humne convert nahi kiya, so then it's 30 crores mein convert ho jata hai. Okay. And then the 1.4 million, हमारे पास एक lead investor है, हमारे पास एक non-binding term sheet from a foundation based in the UK आ गई है. What valuation? 64 crores. 12 crores at 64 crores, approximate. This was the plan. 64 crores pre-money हमें valuation पर करना था, because हमें 20% से ज़्यादा dilute करना नहीं है. क्योंकि हमारा goal for the next 3 years is कि ये plant को हमें establish करना है. Then is to multiply this across India, across the world as quickly as possible, and not just MLP. MLP is our gateway drug, right? It's all plastics. The market for plastics is massive. And this is for profit that you're trying to build. So it's not, it's an impact first startup, and I cannot emphasize that enough. हमने एक private limited इसलिए form किया, because I think it's a tool to be able to move from A to B. Private limited mein, it's faster, it's less bureaucratic than a non-profit, and main equity raise kar sakta hu. Main non-profit mein nahi kar sakta hu aaram se. Lekin aapko profit, you don't like profit. Hamesha jab hum profit ki baat karte hain, thoda sa aapka expression change hota hai, aap wins karte ho. To kya problem kya? We believe in maximizing impact by generating profit. We have to build a viable business. I do not believe in charity in the sense ki handouts are not scalable. So this is an engine. 5 years later, what's the picture you have in your mind? You see it again in this So by 2030, want to be able to hire at least 10 to 15,000 waste pickers who we graduate out of poverty. That's one. The revenue would be about 3,000 crores if we can get to that point, right? And from a tonnage perspective, wanna recycle at least 20,000 tons a day. So how much has your total investment? It becomes a lot, right? But you want to be generating at least 30 to 40% EBITDA. Itne capex pe, how do you see that coming? You sell, the thing about commodities like this is that you're selling in large tons, right? So this is going to be a B2B commodity business in 5 years. So we're actually... But bro, main ek cheez bolna chahta hun. Frankly speaking, you know, ek US mein nahi hai, wo Patagonia, they do it, right? Yes. And people actually, if you talk about the young generation, pehle koi nahi puchta tha, what are you doing for sustainability? What are you doing for the environment? Ek time hota tha jab hum patake udate the, ladi bolte the, hum ladi udate the. Aajkal hamare bachche patake bhi nahi udane dete. So this new generation cares. I think this can itself be a crazy brand. So you hit a very interesting point. So our ambition with Without is not a B2C brand. And it's a not a B2B brand. Ideology. It's a concept brand. Yeah, right? Whenever Piyush or you put Without as a logo, Boat X Without, your customer is like, see, partnering with these guys whose whole DNA is ki boss sustainable environmentally and socially. Yeah, it's a beautiful concept. It's like an Intel inside strategy. Shall I make you an offer? Oh. 30 lakhs for 1%. Rest debt at 2 years at 10%. So first, I love what you're doing. Second, it will be difficult to work with you for some reasons. but I'm willing to take that risk. Thank you, Aman. I really appreciate it. I think, yaar, tumko thodi aur thokre khani to figure out which path to pick. R&D mein achha kaam shayad kiya hai. I'm not able to validate that today.
क्योंकि आपने एक प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट ग्लासेस बनाए हैं बट यू डोंट हैव एनी अदर लार्ज क्लाइंट्स बाइंग अ लॉट ऑफ मटेरियल फ्रॉम यू राइट उसके लिए 75 करोड़ इज वेरी वेरी डिफिकल्ट इवन 64 करोड़ इज वेरी वेरी डिफिकल्ट सो आई एम आउट गुड लक As an investor, I'm not sure how I will make money at a 60-75 crore valuation. So that's where I am getting stuck. For that reason, I am out. But genuinely great cause. Wish you the best of luck. Thank you, Raj. पहले तो I do like what you're doing. ये जो आप कर रहे हैं, this is real. ये measurable भी हो सकते हैं. पर ये जो आप term sheet की बात कर रहे हैं, उसकी वजह से benchmark नहीं हो सकते. Because I'm open to taking the bet, but not on the basis के किसी और ने एक टर्म शीट दे रही है तो आई वुड लाइक टू मेक एन ऑफर फॉर 75 लाख फॉर 3% ऑलराइट माय 25 करोड़ वैल्यूएशन थैंक यू सो मच फॉर दैट ऑफर इफ रॉनी वांट्स टू डू दिस डील अलोन आई वुड स्टेप आउट इफ यू वांट अनदर पर्सन इन द डील देन आई कैन जॉइन आर यू मेकिंग एन ऑफर ऑन इट आई एम विलिंग टू टैग अलोंग या Let's just say Ronnie and Piyush have a combined offer yes. of 75 lakhs for 3% and Aman has an offer of 30 lakhs for 1% plus 45 lakhs at 10% interest for 2 years. What's your decision? Thank you, Aman, for your offer. I would love to supply you material for both. I'd really love to go with you guys. You guys are my dream sharks, so I really... Deal pakki? Deal pakki. Wow. Okay, you did That's without good. Me. Come That's on. Good. All right. Thank you. Thank you so much. Catch you soon. All the best, guys. Bye. Right, man. Thank you so much. Good luck. थैंक यू नमस्ते मेरा नाम कीबो है नमस्ते शख्स मेरा नाम अक्षता है और मेरा नाम बॉनी है और हम को-फाउंडर्स हैं ट्रेसल लैब्स कीबो के शख्स क्या आप एक सेकंड के लिए अपनी आंखें बंद कर सकते हैं कर ली अब जो हमने आपको अभी पेपर दिया था उस पर जो लिखा है वो पढ़कर बताइए बिना आंखें खोले जो आपने अभी एक्सपीरियंस किया वो दीपाली को कुछ साल पहले एक्सपीरियंस हुआ था 2009 में 17 साल की दीपाली मराठी में बीए कर रही थी कि एक दिन अचानक उसने एक हफ्ते के अंदर अपनी आंखों की रोशनी हमेशा के लिए खो दी उसको जो बीए के लिए प्रिंटेड बुक्स मिलती थी अब उसे पढ़ने के लिए ऑडियो रिकॉर्ड करवाना पड़ता था जिसमें 4 से 6 हफ्ते लग जाते थे केवल एक 300 पेज की किताब में कभी कभी उसकी किताबें उसे एग्जाम्स के बाद मिलती थी और दीपाली से हम उसी टाइम मिले और तब हमने सोचा कि जब दीपाली ऑफिस जाएगी तब उसको उसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स ब्रेल और ऑडियो बुक से कौन ला कर देगा भारत में दीपाली जैसे 2 करोड़ से ज्यादा ब्लाइंड एंड विजुअली इम्पेयर्ड लोग हैं जिनकी उम्र 50 साल से कम है और जिन्हें शिक्षा और रोजगार का अवसर नहीं मिल पाता सिर्फ इस वजह से क्योंकि वे प्रिंटेड हैंड रिटन या डिजिटल कॉन्टेंट को इंडिपेंडेंटली नहीं पढ़ पाते और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने बनाया कीबो हमारा AI powered patented technology जो आपके किसी भी डॉक्यूमेंट को आपकी पसंदीदा भाषा में पढ़ के सुनाता है तो शार्क्स जो डॉक्यूमेंट्स हमने अभी आपके सामने रखे आइए देखते हैं उसको कीबो कैसे पढ़ के बताता है नमस्ते शार्क्स मेरा नाम कीबो है मेरे नाम का अर्थ ज्ञान का पिटारा यानी नॉलेज इन अ बॉक्स है मैं 60 भाषाओं में प्रिंटेड हैंड रिटन और डिजिटल टेक्स्ट को पढ़कर सुना सकती हूँ और 100 भाषाओं में अनुवाद भी कर सकती हूँ तो शख्स इंडिविजुअल हो या इंस्टीट्यूशन यूजर की हर एक यूनिक नीड के लिए कीबो के पास एक यूनिक प्रोडक्ट है जुलाई 2019 से लेके अब तक कीबो ने 600 से ज्यादा इंस्टीट्यूशंस यानी स्कूल कॉलेज ऑफिस से जुड़ चुका है और 1 लाख इंडिविजुअल्स को एम्पावर कर चुका है ये कहते हुए मुझे काफी गर्व महसूस होता है कि कीबो इंडियन लोकसभा पार्लियामेंट की लाइब्रेरी में भी सेटअप किया गया है
और कीबो को इंटरनेशनल ले जाने के लिए और हर स्कूल कॉलेज और ऑफिस तक पहुंचाने के लिए हम चाहते हैं आपका सपोर्ट एंड 60 लाख फॉर 1% इक्विटी। क्योंकि शार्क्स जब हर स्कूल कॉलेज ऑफिस में होगा ये ज्ञान का पिटारा, तभी इंक्लूसिव बनेगा शिक्षा और रोजगार हमारा। बॉनी अक्षिता, शार्क टैंक में आपका स्वागत है। सबसे पहले अपने दोनों के बारे में बताइए। मैं फरीदाबाद हरियाणा से हूँ एंड वहीं से मैंने अपनी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की है। इंजीनियरिंग खत्म करने के बाद 2017 में डिजिटल इम्पैक्ट स्क्वायर नाम के एक इंक्यूबेशन सेंटर में अप्लाई किया एंड वहीं पर मेरी मुलाकात बॉनी से हुई। अहमदाबाद से हूँ मैं, मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग करी है। वी हैव कॉम्प्लीमेंट्री स्किल सेट्स, मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस एंड इन 2021 वी गॉट मैरिड। ओके, स्वीट। ओके, डेमो दे दे। डेमो के लिए हमारी कलीग जिनके बारे में हमने अभी पिच में बात की, दीपाली जी, उनको बुलाना चाहेंगे। बिल्कुल। नमस्ते शार्क। नमस्कार। नमस्ते। मेरा नाम दीपाली है। हाय दीपाली। मैं नाशिक महाराष्ट्र से हूँ और मैं 100% ब्लाइंड गर्ल हूँ। ये कीबोर्ड एक्सेस किट है जो आप मेरे हाथ में देख पा रहे हैं। ये एक बहुत ही पोर्टेबल होता है। ये एक वाटर बॉटल की शेप जैसा होता है जिसके लेफ्ट साइड पे बटन है। इसे प्रेस करने के बाद ये टेबल लैंप की शेप ले लेता है। सेकेंड चीज, कीबो एक्सेस किट के साथ दी जाती है यूएसबी केबल, जिसे कीबो के साथ और अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना होता है। कीबो को यूज करने के लिए आपको कोई भी सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशन अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हैं और वहाँ पे सिंपली आपको टाइप करना है keyboard.tasselabs.com। कीबो का होम पेज अब ओपन हो चुका है। मैं इसे कैप्चर कर लेती हूँ। Alert, one picture captured. ओके, अब मैं इसे प्रोसेस कर लेती हूँ। Alert processing. Page 1 of 1. Natural resources and sustainable development. ये तो इंग्लिश में है, अपनी मनचाही भाषा में इसे ट्रांसलेट भी कर सकती हूँ। ट्रांसलेट के लिए यहाँ पे कॉम्बो बॉक्स दिया जाता है जहाँ पे मैं अपनी मराठी लैंग्वेज सिलेक्ट करती हूँ। MARATAI सेलेक्ट बटन। मेरी मराठी लैंग्वेज सिलेक्ट हो चुकी है, अब मैं इसे ट्रांसलेट करती हूँ। पेज 1 of 1 नैसर्गिक संसाधने आणि शाश्वत विकास। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच दीपाली। थैंक यू फॉर कमिंग टू शार्क टैंक। और आपका बड़ा पॉजिटिव एटीट्यूड है, सो वेरी वेरी इंस्पायरिंग। थैंक यू सो मच। कीप स्माइलिंग। यस। हमारे सर कीबो प्रोडक्ट सूट के अंदर 4 प्रोडक्ट्स हैं। जो इंडिविजुअल्स के हमारे 2 प्रोडक्ट हैं, उसमें पहला है कीबो मोबाइल एप्लीकेशन जो कि प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड की जाती है, जो कि एक लाइफस्टाइल और लर्निंग टूल है। यानी एक विजुअली इम्पेयर्ड व्यक्ति अपने फोन में आए हुए पीडीएफ, वर्ड फाइल, इमेज, ऑडियो बुक पढ़ सकता है। साथ में हमारा एक वेब सॉफ्टवेयर है, जैसे अभी आपने देखा पीडीएफ अपलोड की गई, तो वो हमारे वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए यूज होता है ऑफिस में। एक्सेस किट हम लगाते हैं पब्लिक लाइब्रेरी में, स्कूल में और कॉलेज में। और जो हमारा 360 है वो हम सेल करते हैं एंटरप्राइजेस को, पब्लिशर्स को और यूनिवर्सिटीज को, जहाँ पर लार्ज स्केल में डिजिटाइजेशन का काम होता है। आपका टेक्नोलॉजी कहाँ पर है, मुझे ये थोड़ी तकलीफ हो रही है। इज इट द यूएक्स जो आपने लैम्प टाइप का बनाया हुआ है, वहाँ पर आपका आविष्कार है कि फाउंडेशनल टेक्नोलॉजी लेयर में आविष्कार है? अनुपम जी, हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो पेटेंटेड है और हमने एग्जिस्टिंग के ऊपर हमने अपनी लेयर बिल्ड की है, जिससे हम एक हाई एक्यूरेसी और हाई स्पीड आउटपुट दे पाते हैं। 4 चीजें कीबो में ऐसी हैं जो कोई अभी नहीं कर रहा है: इंडियन लैंग्वेज, हैंडराइटिंग, ट्रांसलेशन विद हाई एक्यूरेसी एंड ऑडियोटाइजेशन फॉर ऑल ऑफ दिस कंटेंट इन रियल टाइम, MP3 बना कर देना। क्या आप ये कह रहे हैं कि आपका OCR कैरेक्टर रिकॉग्निशन जी अभी इंडिया में बेस्ट कैरेक्टर रिकॉग्निशन है जी, ग्लोबली क्या आपका बेस्ट कैरेक्टर रिकॉग्निशन है जी, तो फिर आपको शार्क टैंक पे आने की जरूरत नहीं होती? Something is not adding up for me. Because character recognition आज की डेट में हर सॉफ्टवेयर में है। Enterprise softwares ले लीजिए, billing ले लीजिए, accounting softwares ले लीजिए। तो अगर आपका OCR इतना strong है, then your use case is like you can just license this, right? जो आपने API या software licensing की बात की, exactly अभी हम वही कर रहे हैं। अभी तक हमारा focus था schools, college, library में से लगाना। पर आप Google के पास गए, आपने बोला है कि I can do better OCR than you can। अभी वहां तक जाने की तो नहीं हुई।
अब अपने नंबर्स, रेवेन्यू और प्राइसिंग दोनों समझा दीजिए। 2019-20 का जो फाइनेंशियल ईयर था, वी डिड एन एनुअल रेवेन्यू ऑफ 22 लाख, जिसमें हमें 5.5% नेट प्रॉफिट था। सेकेंड ईयर विच वॉज कोविड ईयर, फाइनेंशियल ईयर 2021, वी डिड एन एनुअल रेवेन्यू ऑफ 28 लाख, जिसमें से 4% प्रॉफिट था। एंड थर्ड ईयर की हम बात करें, विच इज़ 21-22 फाइनेंशियल ईयर, तब हमारा एनुअल रेवेन्यू था 36 लाख, जिसमें हमें 7% का प्रॉफिट हुआ था। अभी जो हमारे रेवेन्यूज हैं 22-23, उसमें हमने 1.35 करोड़ किए, जिसमें से हमें 26% प्रॉफिट जनरेट हुआ है नेट। एंड इस साल का अगर हम बात करें, मार्च 2024 वील क्लोज एट 5 crores, जिसमें से हम ऑलरेडी 60% जो है अचीव कर चुके हैं अभी टिल डेट, एंड उसमें भी वील क्लॉक 30%। So when this consumer, what does he pay for this and what does an institution pay? आपका enterprise का क्या ticket price है? तो हमारे individual जो हैं वो हमारी mobile app लेते हैं, जिसमें monthly 89 rupees and yearly 979 rupees रहते हैं। और ये 5 crore में ये subscription model कितना होगा? That is 10% and B2B is 90% of our revenue. B2B is 90% of it. कीबो एक्सेस किट के लिए हम चार्ज करते हैं 99,000 फॉर एनी इंस्टीट्यूशन पर ईयर, लाइफटाइम। ओके, दूसरा जो है कीबो 360, जो कि एनुअल मॉडल पे है। फर्स्ट ईयर के लिए इंस्टीट्यूशंस 2.5 लाख पे करते हैं, सेकंड ईयर ऑनवर्ड्स एवरी ईयर 2 लाख का रिन्यूअल करवाते हैं। 5 करोड़ इज प्रोजेक्शन दिस ईयर। हां जी, उसमें से हम अभी 60% अचीव कर चुके हैं। तो वो 3 करोड़ का ब्रेकअप बताना मुझे सेल का। 90% हमारा B2B से आता है। B2B का ब्रेकअप। कस्टमर्स में अभी IITs, IIMs, सेंट्रल स्टेट यूनिवर्सिटीज, गवर्नमेंट कॉलेजेस, इवन टीयर 2 टीयर 3 कॉलेजेस भी हैं। अगर एक बार एक ही डिवाइस ले लिया 2.5 लाख रुपए का, उसके बाद ओवर, राइट? नाउ व्हाट इज योर रिपीट मॉडल विद देम? जी, इसमें कुछ इंस्टीट्यूशन है जो एक्सेस लेते हैं, विच इज अ वन टाइम पेमेंट, उसके बाद वो हमें पे नहीं करते। बट 99,000 वाला होगा। हां जी, 99,000। इसका स्प्लिट क्या है 99,000 का और 360 का? 360 हमने इस साल मई में लॉन्च किया है, तो 360 का जो रेवेन्यू है वो फिलहाल 10% ऑफ आवर टोटल सेल्स है। मतलब आपका 3.5 करोड़ रुपए जो रेवेन्यू है हैज कम फ्रॉम 300 क्लाइंट्स। तो आपके छोटे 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 300 क्लाइंट हैं जो आपको कभी फिर से पेमेंट नहीं करेंगे, बिकॉज दे हैव ओनली बॉट वंस। इज दैट राइट? जी, सी दैट्स द प्रॉब्लम, दैट्स द प्रॉब्लम। इंडिया में BPO इंडस्ट्री की साइज होगी, आई डोंट नो, $100 billion। उसमें से मेरा मानना है 40-50 billion विल बी मैन पावर। अगर आप उसमें 20% एफिशिएंसी भी ले आते हैं यूजिंग योर टेक्नोलॉजी, 10% भी ले लें, दैट्स अ $1 billion रेवेन्यू कंपनी। अगर आपका टेक वाकई में वो काम कर सकता है, व्हाई आरंट यू किलिंग इट देयर? तो लास्ट में जब हमारा माइंडसेट स्टार्ट हुआ था, तब इट वाज वेरी नैरो, आई मीन इट वाज वेरी फोकस्ड। जब हमने पॉसिबिलिटीज देखी, तो हमने रियलाइज किया कि एग्जैक्टली दिस इज व्हाट इज द इम्प्लीकेशन, और इससे एक इंक्लूसिव इम्पैक्ट होगा। कीबो इज नॉट अ प्रोडक्ट फॉर द विजुअली इम्पेयर्ड, कीबो इज एन इंक्लूसिव प्रोडक्ट। एंड यू आर अ टेक कंपनी। यस, वी आर अ टेक कंपनी। आई थिंक योर हार्ट इज इन द राइट प्लेस, योर माइंड इज एब्सोल्युटली इन द राइट प्लेस। ऑल आई वुड से हियर इज फॉर दिस प्रोडक्ट, व्हाइल इट्स फोकस्ड ऑन द विजुअली इम्पेयर्ड, the two of you all will have to open your eyes a little bit more. Yeah. Because what you're doing for the visually impaired is fantastic, but what you think we can do with this product is going to be much wider. I'm happy to follow his lead if he's interested. Yes. Because I know what two of us together can do to add, to open your eyes and open the opportunity. Me and Ronnie can give you a combined offer. We'll just go at the back and discuss an offer and come back to you, but hum dono kafi keen hai to invest in this. आप लोग बहुत नोबल कॉज के लिए काम कर रहे हो। आई हैव वन रीजन नॉट टू पार्टिसिपेट, एंड दैट्स बिकॉज आई थिंक इन कंपैरिजन टू द पार्टनर्स, खासकर रॉनी एंड पीयूष टुगेदर, आई होप दे गिव यू अ गुड ऑफर। आई विल नॉट ऐड एज मच वैल्यू इन द डील। आई रियली थिंक आपको थोड़ा ये जो कमर्शियल एंगल है उसके बारे में सोचना चाहिए। ऑल द बेस्ट, एंड नाउ वील मेक श्योर यू गेट अ गुड ऑफर। आपने जो OCR टेक कंपेयर किया, यू कंपेयर्ड विद द ग्लोबल मेजर्स, उनका वो फोकस ही नहीं है। जो जो फोकस कर रहे हैं एरिया में, इससे कहीं ज्यादा बेटर OCR टेक्नोलॉजी बन गई। टुडे मुझे ये लगता है आपका एक छोटा बिजनेस है और वही सेगमेंट में बिकता रहेगा, सो आई डोंट सी दिस बिकमिंग ह्यूज। आप जो टेक की बात कर रहे हैं ना, वो ऑप्टिमाइज टेक है, देयर इज वेरी लिटिल कोर टेक्नोलॉजी, दैट्स माय पर्सपेक्टिव। ओके, एंड सो फॉर दैट रीजन आई एम आउट। आई होप यू build something big.
तो मी एंड रॉनी वुड लाइक टू कम टुगेदर. आपने मांगा था 60 लाख 1%. आई थिंक यू आर वे अर्ली इन दैट जर्नी. देयर इज नो प्रोडक्ट मार्केट फिट एंड वी विल हैव टू वर्क टुगेदर टू हेल्प यू बिल्ड स्ट्रेटजी एंड टू मेक दिस बिग एंड इट हैज टू बी वर्थ आवर टाइम. आवर ऑफर इज 60 लाख 10% एंड वी विल ब्रिंग ऑल द resources, reach, everything and help understand and translate this business and proposition into something big. So that's our offer. आप लोग अगर 1.5 करोड़ कमा रहे हो कुछ तो सही कर रहे हो. एक मेरी बस एडवाइस रहेगी, थोड़ा बड़ा सोचो. There are so many things you can do कि आपने टेक अच्छा बनाया. I would offer you 60 lakhs for 4%. Thank you. So that's changed the valuation quite a bit. आपकी जो लाइन थी कि याम आए खाली पैसे के लिए नहीं, फॉर वैल्यू एड ऑल्सो. सो लिटिल बिट यू विल हैव टू डू दैट, बट यू हैव टू सी कि वी विल बी एबल टू एड वैल्यू. डोंट जस्ट रिस्ट्रिक्ट योरसेल्फ. आई कैन हेल्प यू ब्रॉडर द विजन. एंड सेकेंडली, आपकी वैल्यूएशन बहुत खराब है. आप अगर चाहते हो तो मैं आपको और बेटर ऑफर देता हूँ, 60 लाख फॉर 3%. प्लीज, थैंक यू. नमस्कार जी, बोलिए क्या करूँ. 10% विल नॉट बी एबल टू डू. हमारा काउंटर रहेगा ऑल द थ्री 60 लाख फॉर 1.5%. वाह, 40 करोड़. वाह, ये तो पेचीदा. I think now you're thinking in the right terms. आपको 100% 5-6 करोड़ की वैल्यूएशन नहीं करनी चाहिए. Fight for it. But अभी मैं आउट हूँ क्योंकि 1.5% मैं नहीं दे सकता. Guys, for 1.5% right now, जो stage पे आपका business है, it doesn't make much sense. You have to make a better counter for this to work. Congratulations. All the best. Thank you.